बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज रात और मंगल 15 फरवरी और आने वाले मज़ीद 5 रोज़ यानी 20 फरवरी तक मुल्क भर का मौसम कैसा रहेगा और कौन कौन से इलाकों में बारिशों, बर्फ़बारी, तेज़ हवाओं, आंधी और गरज चमक के इम्कानात हैं। ताज़ा तरीन मौसमी सूरत हाल के साथ हाज़िर हूँ। मौसम की हर अपडेट से बाखबर रहने के लिए बराए मेहरबानी वेदर लवर्स चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। बहुत शुक्रिया। महकमे मौसमियात की ताज़ा तरीन रिपोर्ट के मुताबिक आज रात और मंगल 15 फरवरी और आने वाले मज़ीद 2 रोज़ तक मुल्क के ज़्यादातर इलाकों में मतला साफ मौसम, खुश्क और तेज़ धूप निकले रहने की तवक्को। ताहम मगरबी हवाओं के कमज़ोर सिलसिले के बायस मुल्क के बालाई शुमाली पहाड़ी इलाकों और बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा में बादल छाए रहने और सिर्फ चंद मकामात पर बूंदाबांदी या हल्की बारिश के कुछ इम्कानात। फ़िलहाल मुल्क के ज़्यादातर इलाकों में अच्छी बारिश का कोई इम्कान नहीं। ताहम नाजरीन 17 से 18 और 19 फरवरी यानी आने वाले जुमेरात से जुमा और हफ्ता के रोज़ कोयटा, योब, बारखान, चमन, गवादर, पसनी, मकरान समेत सूबा बलूचिस्तान के बाज़ इलाकों, पिशावर, पारा चिनार, बनू, डीआई खान, कोहाट, टांक, डेरा इस्माइल खान, सवात समेत सूबा खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, मरी, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, खिता पठवार समेत मुल्क के शुमाली पहाड़ी इलाकों और लिया, भक्कर, सरगोदा, कुंदियाँ, झंग, चनियोट, भुआना, टोबा टेक्सिंग, शोरकोट, मियाँ चन्नू, मुल्तान, साहिवाल, लाहौर, नारोवाल, मियाँ वाली, सियालकोट समेत सूबा पंजाब के बालाई और वस्ती इलाकों और चंद एक मगरबी इलाकों में भी तेज़ हवाओं के साथ बारिश का इम्कान। इस दौरान बाज़ इलाकों में गरज चमक और आंधी के साथ मूसलाधार बारिश और ओले पड़ने की तवक्को भी है। खुसूसन वस्ती पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, शुमाली बलूचिस्तान और मुल्क के शुमाली पहाड़ी इलाकों में बारिशों, बर्फबारी के ज़्यादा अच्छे इम्कानात हैं। तहम मुल्क के दीगर ज़्यादातर इलाकों, कराची समेत सूबा सिंध और जनूबी पंजाब में फ़िलहाल ज़्यादा मकामात पर मौसम खुश्क रहेगा, अच्छी बारिश का इम्कान नहीं। ताहम इन 3 दिनों के दौरान मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में तेज़ हवाएं या आंधी चल सकती है, इसलिए किसान भाई और शहरी मोहतात रहें।